10 HP का दिख रहा है, 12 HP जैसे ये 10 HP का है, लेकिन ये टायर है हवा वाला, हमारे घर में ये हवा वाला है। तो उसमें ये रहता है कि खराब ही ना हो, ऐसा टायर ये खराब हो। हाँ, और इसमें ये है कि एक समय तक 5 साल 10 साल या 20 साल तक ये खराब हो जाएगा, और उसको पावर मीटर खराब हो जाए लेकिन टायर ना हो, ऐसा सिस्टम है। हाँ, इसमें भी पिकिंग है। 54,000 रुपये चलता है। इसमें 54,000 रुपये में आपको ये वाला मिल रहा है, कल्टीवेटर, रोटावेटर, ये मिल रहा है, ये मिल रहा है, ले सकते हो कोई भी ऐसा लाइक, कोई भी ऐसा फ्री अटेंशन जो पसंद है। ये घंटे में 1 घंटे में लगभग 1 लीटर ज़्यादा भी देता है, लेकिन अपन मान के चलें जो अपन एवरेज निकाले, कंपनी तो क्लेम करती है 1.5 घंटा, अपन उसको नहीं लेके चलते, क्योंकि खड़े में अभी अपन 12 HP को भी रखते ना, 1 लीटर और 1.5 घंटा निकालेंगे, उसका अपन नहीं मानते ना, अपने को लोड चाहिए, लोड का निकालना है अपने को। ये सिंगल फार्म कल्टीवेटर, इसमें फार्म है, इसमें 5 फार्म किया अभी आने को है, लोड ले लेगा। हाँ, 7.5 HP में भी ले लेता है, वो चक्कर लगेंगे। हाँ, ये भी लगते हैं, और उनसे भी मचाना चाहते हैं तो ये डायरेक्ट लग जाता है, सेंटर रोटरी है, सेंटर रोटरी है, डायरेक्ट चक्कर निकल के वो लग जाता है। और इसमें है 4 फीट की चौड़ाई जाती है, और इसमें 5 फीट की चौड़ाई जाती है। हाँ, 10 HP अपने को कितने में पड़ेगा? ये 71,000 पड़ेगा। एक्स शोरूम प्राइस भी है, कंपनी में भी फोन लगाओगे वही रेट मिलेगा, यहाँ भी लगाओगे वही रेट मिलेगा। डबल बोल के इधर दे रहे हैं बम्बई वाले, सनातन लूट रहे हैं। सब्सिडी में माने क्या है, सब्सिडी में ज़्यादा से ज़्यादा क्या भी है, ज़्यादा से ज़्यादा 30,000 से 35,000 आना चाहिए, लेकिन भैया भी तो लिए हैं, उन्हें 75,000 मिले 9 HP का। आप बताओ, चलो भैया चलो ओरिजिनल काम मिल रहा है, कंपनी दे रहा है।